नमस्कार, मैं हूँ दीप्ति जायसवाल। आज मैं दो तरह का काढ़ा बताने वाली हूँ। एक काढ़ा कोरोना पेशेंट के लिए, क्योंकि कोरोना पेशेंट को बहुत तरह की तकलीफें झेलनी पड़ी, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, लंग्स में पूरे कफ भर जाते हैं। तो बेस्ट काढ़ा मैं बताऊंगी जिससे उनका कफ जो है पूरा गल जाएगा। लंग इन्फेक्शन रहता है तो उससे भी उनको राहत मिल जाएगा। बहुत ही असरदार मैं काढ़ा बताने वाली हूँ, इसलिए मैं कहूँगी इस काढ़ा को आप कोरोना पेशेंट को जरूर पिलाइए, सुबह शाम पिलाइए। देखिए, बात जिंदगी की है, इसलिए मैं बेस्ट काढ़ा बताऊंगी, इधर उधर की फालतू बात नहीं करूँगी। और दूसरा काढ़ा मैं बताऊंगी बाकी लोगों के लिए, क्योंकि उनको इम्यूनिटी भी बढ़ानी है, सुबह शाम पीना है। तो गर्मी के मौसम में अगर सुबह शाम काढ़ा पीते हैं तो उनको गर्मी करती है, फोड़े फुंसी हो जाते हैं, मुंह में छाले पड़ जाते हैं, कईयों को तो पाइल्स की शिकायत भी हो जाती है। इसलिए मैं ऐसा काढ़ा बताऊंगी जिसको आप सुबह शाम लेंगे तो आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगी, लेकिन आपको गर्मी भी नहीं करेगा उस काढ़ा को पीने से। तो इस तरह के मैं दो काढ़ा बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी जिसे आप रेगुलर सुबह शाम लेंगे, गर्मी भी नहीं करेगी, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगी। फिर मैं काढ़ा बताऊंगी कोविड पेशेंट के लिए, जो स्पेशल काढ़ा है और उनको कोरोना से लड़ने में काफ़ी मदद मिलेगी। बेस्ट से बेस्ट काढ़ा मैं बताऊंगी, तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए। चलिए स्टार्ट करते कि काढ़ा कैसे बनाते हैं। रेगुलर सुबह शाम आप काढ़े पिए और आपको गर्मी भी ना करे, इसके लिए मैंने लिया है गिलोय। अगर ये आपको कहीं नहीं मिलता अपने आसपास तो आप ऑनलाइन परचेज कर लीजिए, अमेजन फ्लिपकार्ट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। ये दालचीनी, ये श्याम तुलसी, डार्क ग्रीन कलर का है, लाइट ग्रीन कलर का उसको राम तुलसी बोलते हैं, तो श्याम तुलसी ज़्यादा फायदेमंद है। ये काली मिर्च है, काली मिर्च या लौंग में से किसी एक को लीजिए, क्योंकि दोनों लेंगे तो बहुत गर्मी करेगी। क्वांटिटी कम रखिए इसका। ये है अदरक और ये छोटी इलायची या बड़ी इलायची जो भी आपके पास हो, दोनों में से किसी एक को ले लीजिए। ये मैं 4 लोगों के लिए काढ़ा बना रही हूँ, इसलिए मैं बहुत ही कम क्वांटिटी में काली मिर्च ले रही हूँ, क्योंकि मैं रेगुलर काढ़ा पीती हूँ, परिवार में भी सभी को देती हूँ। तो चलिए काढ़ा बनाते हैं। काढ़ा बनाने के लिए इसे कूटना पड़ेगा। 2 गिलास स्टोव पे पानी डाली हूँ। 4 लोगों के लिए काढ़ा बनाना है मुझे। गिलोय डाल रही हूँ। 4 लोगों के लिए काढ़ा बना रही है तो सबको अच्छे से कूट लीजिए। गिलोय को भी आप कूट लीजिए ताकि इससे रस निकल जाए और काढ़े में घुल जाए। बाकी चीज़ें भी मैं इसे डाल रही हूँ उसमें। सभी को कूट करके डाल दी हूँ। इसको तब तक उबालना है जब तक ये पानी आधा ना हो जाए। 4 लोगों के लिए मैं बनाई हूँ तो 2 गिलास पानी डाली हूँ। जब ये 2 गिलास पानी 1 गिलास हो जाए तब गैस को बंद कर देना है, और जब ये ठंडा हो जाए तब फिर इसको पीना है। रेगुलर काढ़ा यहाँ पे बन रहा है अभी। कोविड पेशेंट के लिए जो काढ़ा बनाना है उस पर 3 चीज़ें ऐड करनी है। इसी काढ़े में 3 चीज़ें ऐड करनी है तो फिर वो काढ़ा कोविड पेशेंट के लिए बन जाएगा। तो उसमें जो 3 चीज़ें ऐड करनी वो है, अभी जो रेगुलर काढ़ा बताई हूँ उसी काढ़े में आपको 3 चीज़ें ऐड करनी है कोविड पेशेंट के लिए। अगर आप काढ़ा बनाने वाले हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट है, ये है सौसारिक कवात। ये पतंजलि का है, पतंजलि स्टोर में जा कर के आप ले सकते हैं, बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगी। इसका प्राइस है 50 रुपीज़, 100 ग्राम का है, और 5 से 10 ग्राम एक आदमी के लिए, तो आपको लगभग 5 से 10 ग्राम सौसारिक कवात आपको इस रेगुलर काढ़े में डालना है। आप इसमें देख सकते हैं लिखा हुआ है कि क्या क्या इस काढ़े में मिला हुआ है। मुलेठी, कटेली छोटी, काला वसा, सफ़ेद वसा, तुलसी देसी, पिपली छोटी, दालचीनी, लवंग, सौंठ, तेज पत्र, ये सब चीज़ें इस काढ़े में डली हुई हैं। तो ये काढ़ा जो है कोविड पेशेंट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जिसको भी मैं ये बताई हूँ कि आप अपने काढ़े में सौसारिक कवात ज़रूर डालिए, उनको बहुत फ़ायदा हुआ। चाहे कितनी भी भयानक खांसी हो, कितना भी उनके लंग्स में कफ जम गया हो, तो उस कफ को निकालने में ये काढ़ा बहुत ही मदद करती है। तो इस काढ़े को आप इस रेगुलर काढ़े में ज़रूर डालिएगा। से आप पतंजलि स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं। और जो उसमें दूसरा चीज़ है वो है ये मुलेठी कवत। मुलेठी कवत भी आपको इस काढ़े में मिलाना है। इसका प्राइस है 30 रुपीज़, 100 ग्राम का। इसे भी आपको काढ़े में डालना है कोविड पेशेंट के लिए, अगर आप काढ़ा बना रहे हैं तो। यहाँ पे मैं सौसारिक कवत और मुलेठी ली हूँ और लौंग ली हूँ। देखिए, मैं जो रेगुलर काढ़ा बना रही थी उसमें काली मिर्च डाली थी, लौंग नहीं डाली थी। लेकिन अगर आप कोविड पेशेंट के लिए काढ़ा बना रहे हैं तो आपको लौंग भी डालना है, काली मिर्च भी डालना है। तो इस लौंग को मैं कूट लूँगी और फिर ये तीनों को मैं रेगुलर काढ़े में डालूँगी, तब जा कर के ये कोविड पेशेंट के लिए बेस्ट काढ़ा बन जाएगा। अब मैं सौसारी, लौंग और मुलेठी ये तीनों मैं इस रेगुलर काढ़े में डालूँगी, और जब ये पानी आधा हो जाएगा उसके बाद इसे ठंडा करना है, पर पूरा ठंडा नहीं करना है।
थोड़ा गुनगुना रहना चाहिए। फिर आप कोविड पेशेंट को ये काढ़ा सुबह शाम दीजिए। बहुत ही असरदार काढ़ा है, लेकिन ध्यान रखना है कि इसमें सौसारी कवाथ, मुलेठी, तुलसी पत्ता और गिलोय, ये 4 चीज़ ज़रूर होना चाहिए। और लौंग और दालचीनी भी दोनों यूज़ करना है, तब जाके ये स्ट्रॉन्ग काढ़ा बनेगा और कोविड पेशेंट को लंग इन्फेक्शन से बचाएगा। जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है सांस लेने में, उसमें ये मदद करेगी। काढ़ा बन के रेडी है, अब इसे छान लेना है। काढ़ा बनकर रेडी हो गया। अब आप इसे रेगुलर कुछ दिन ले सकते हैं, पर लगातार मत लीजिए, ये बहुत गर्म करेगी। कोविड पेशेंट ये लगातार ले सकते हैं 5-6 दिन तक, क्योंकि कोविड पेशेंट को इतना स्ट्रॉन्ग काढ़े की सख्त ज़रूरत होती है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।